तो गाइस आपने कार तो बहुत सारी देखी होंगी, लेकिन आपने कभी ऐसी कार नहीं देखी होगी जो कि लकड़ी से बनी हो। जी हाँ गाइस, ये बंदा इस लकड़ी के टुकड़े की मदद से एक खूबसूरत सी कार बनाने वाला है, जिसे देखकर तो आप भी हैरान हो जाओगे। तो गाइस ये बंदा इस लकड़ी के टुकड़े की मदद से एक बहुत बड़ी सी लैम्बोर्गिनी कार बनाने वाला है। तो गाइस जब तक ये भाई अपना कलाकारी दिखा रहा है, आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा देना। तो गाइस हमारा कार बन के तैयार हो ही चुका है और अब ये भाई इस कार को चला के दिखाने वाला है। तो गाइस ये कार अब चलने लगी है।